गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल RM व्लॉग्स। और आज हम फिर यहाँ पे आए हैं। जगह ज़रा नहीं है, मतलब हमारा एक गांव है, तो जगह देख के आपको ऐसा लग रहा है कि मतलब पहाड़ पे आ गया हूँ। तो एक्चुअली पहाड़ नहीं, हमारा खेत है यहाँ पे, जो हमारा मतलब पेरेंट्स का खेत है यहाँ पे। तो आज हम RM5 का ऑफ राइडिंग टेस्ट करने वाले हैं, जो कि मतलब ये छोटे छोटे जो बांध है इनके ऊपर गाड़ी चलाएंगे। ये खड्डे है, इसमें चलाऊँगा गाड़ी, तो देखेंगे गाड़ी टच होती है नीचे या नहीं। ट्राई करके देखते हैं एक बार। अगर नीचे का जो फेयरिंग है गाड़ी का, मेरा फेयरिंग इक्विपमेंट देखा था आपको मैं, यहाँ पे अगर लग जाएगा तो डैमेज हो सकता है, बट ट्राई करेंगे हम लोग। चलो फिर चला। गाड़ी वहाँ पे खड़ी है, 2 गाड़ियाँ हैं, तो हम RM5 को चलाएंगे इसमें। यहाँ पे गाड़ी थोड़ी टच हुई थी। कहाँ पे हुई थी रे? यहीं पे ना, पीछे पीछे उस पर जो अपना एग्जॉस्ट रहता है वो टच हो गया था। फिर से जाएंगे हम लोग गड्ढे में। जैसे कि आपने देख लिया कि मतलब RM5 ऑफ रोडिंग में कैसे चलती है, तो अच्छी है। मतलब इतना टच भी नहीं हुई। जहाँ पे मैंने सोचा था कि यहाँ पे टच होगी, वहाँ पे टच नहीं हुई, और जहाँ पे नहीं सोचा था टच हुई, वहाँ पे टच हो गई। तो मतलब ज़्यादा ऊंचाई पर गाड़ी टिक नहीं पाती। जो अपना फेयरिंग है नीचे, जो बोनेट है, जो उसका बोनेट तो 4 व्हीलर का रहता है ना रे, हाँ 2 व्हीलर नहीं, जो टच हो जाता है तो ऑफ रोडिंग के लिए सही नहीं है। मतलब जो नेकेड बाइक्स रहते हैं उनके ऐसे सही नहीं है, बट अपनी RM5 जो है ऑलराउंडर है, तो सही है। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अपना चैनल नया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि पता है ना हर रोज़ वीडियो आता है मेरा। हर रोज़ तो नहीं, हफ्ते में तो एक बार आता है, तो देखने के लिए सब्सक्राइब करना पड़ेगा। चलो फटाफट सब्सक्राइब का बटन दबा दो। और ये घास निकालना है, देखो उधर चिल्ला रहा है, ये चिल्ला रहा है। तेरे को चिल्लाने की जरूरत है बीच में? हमेशा टांग रहा था बीच। अरे बाप। तो पिछले मंथ में बारिश बहुत हुई थी हमारे गांव में, तो उसकी से पानी हो गया सब। देखो पीछे हमको एक और स्टंटमैन मिला है नया वाला, जो कि यहाँ पे खड़ा है। देखो स्टंटमैन, नया स्टंटमैन है ये देखो। इसका स्टंट दिखाऊँ ना आपको बाद में, कभी मैं स्टंट दिखाऊंगा आपको, ज़रूर देखना।